हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू लद्दाख स्टूडियो। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। सो व्यूवर्स, आप देख सकते हैं ये जो विजुअल्स है ये शाम के टाइम है। तो जोजिला में काफ़ी हद तक जो मौसम है वो इम्प्रूव हो गया है और हो सकता है कि जोजिला जो है उसको ओपन कर दिया जाए। कल पॉसिबिलिटी बहुत कम है क्योंकि मौसम काफ़ी ख़राब है और बहुत सारी जगहों पर स्लाइडिंग्स और एवलांच भी देखने को मिला है। इस वजह से हो सकता है कि कल जो है मतलब आज का जो सुबह के बाद गाड़ियों को नहीं छोड़ दिया जाए, लेकिन हो सकता है कि कल के बाद मे बी नेक्स्ट डे गाड़ियों को श्रीनगर से कारगिल की तरफ जो है छोड़ दिया जाए। ये जो विजुअल्स आप देख सकते हैं ये शाम के टाइम है। काफ़ी हद तक मौसम में इम्प्रूवमेंट हो गया है और जोजिला में कहीं कहीं जगह पर बहुत ज़्यादा एवलांच देखने को मिला और मौसम कहा जाता है कि काफ़ी ख़राब है और कल में भी हो सकता है मौसम में तब्दीली आ जाए, लेकिन फ़िलहाल मौसम काफ़ी हद तक ख़राब है। ये जो विजुअल्स आप देख रहे हैं ये डायरेक्टली फ्रॉम जोजिला और इसके बाद जो विजुअल्स आप देख रहे हैं ये सुबह के टाइम है जब बहुत ज़्यादा बर्फ़ हो रहा था और कहीं कहीं जगहों पर इस वजह से एवलांच बहुत ज़्यादा देखने को मिला। सुबह बहुत ख़राब था और जोजिला खुलने की कोई भी चांसेस नहीं थी, लेकिन शाम के टाइम आपने विजुअल्स देखा कि मौसम में काफ़ी तब्दीली आया है। हो सकता है जोजिला। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.